So hello, अभी आप देख सकते हैं वी हैव गॉट अ लॉट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स है, जिसमें सबसे पहले हम माइक्रो कंट्रोलर से स्टार्ट करेंगे। दिस इज़ द माइक्रो कंट्रोलर ESP32 बाय सीड स्टूडियो। आप देख सकते हैं सी टाइप कनेक्टर है। इसमें हम अपने प्रोग्राम्स को बर्न कर सकते हैं और प्रोग्राम्स बर्न करने के बाद हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं इस LCD से। आप देख सकते हैं कितना टाइनी LCD है। दिस इज़ द LCD एंड दीज आर द कनेक्टिंग पिंस जिससे हम माइक्रो कंट्रोलर से कनेक्ट करेंगे। देन अलॉन्ग विद दैट वी हैव अ DHT सेंसर, दैट इज़ ह्यूमिडिटी एंड टेम्परेचर सेंसर। एंड यहाँ पे वी हैव गॉट अ USB केबल। आप देख सकते हैं फॉर द माइक्रो कंट्रोलर वी हैव गॉट कनेक्टिंग पिंस, कनेक्टिंग वायर्स। और आप देख सकते हैं ये हमारी पावर सप्लाई बोर्ड है। यहाँ पे वी कैन प्रोवाइड पावर सप्लाई टू ऑल द components through this board, and we have got a female to female wire.